अभी मेरे सामने जेब्रोनिक का मैक्स प्रो कीबोर्ड और ये कीबोर्ड का भी हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। अगर आप लोग को ये कीबोर्ड अच्छा लगता है और ये कीबोर्ड अगर आप लोग को लेना है तो दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे आप लोग कॉल कर सकते हो या फिर मेरे को डायरेक्ट डीएम भी कर सकते हो। और बहुत ही स्लिम सा कीबोर्ड है। और इस वायर्ड के बारे में बात करें तो वायर्ड आपको इसके अंदर आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिलता है। बाकी अपना कीबोर्ड जैसा कि आप लोग के सामने है। कीपैड के बारे में बात करें तो कीपैड बहुत ही सॉफ्ट है और इसको आप लोग कहीं भी लेके घूम सकते हो या फिर ट्रेवल करते हुए भी आप लोग आराम से इसके यूज़ कर सकते हो। ईजी टू यूज़ है और इसमें आपको RGB लाइट भी देखने को मिलता है।